मज़ेदार चुटकुले सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सुबह सुबह आवाज़ आई, पप्पी ले लो, पप्पी ले लो, अरे कोई तो पप्पी ले लो। आदमी ने फ़ौरन दरवाज़ा खोला और बाहर जाके देखा तो एक राजस्थानी छोरी पपीता बेच रही थी। बीवी बोली, हो गई तसल्ली? मैं रोकती तो मुंह फुला कर बैठ जाते। चलो अब दरवाज़ा बंद करो। संता की बीवी एकदम काली थी। एक दिन उसने लाल रंग की साड़ी पहनी और संता से पूछा, बीवी मैं कैसी लग रही हूँ? संता, सच बताऊँ तो ऐसा लग रहा है जैसे कि काजल की फैक्ट्री में आग लग गई हो। संतू की पत्नी ने उसे पड़ोसन के साथ फिल्म देखते हुए पकड़ लिया। पत्नी गुस्से में, पड़ोसन के साथ फिल्म देखने जाने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? पति, अरे पागल, समझा करो, आजकल बीवी बच्चों के साथ देखने लायक फिल्में बन कहाँ रही हैं। रंगीली अपने पति से, सुनो जी, पिछली बार दिवाली पर आपने मुझे लोहे का पलंग गिफ्ट किया था, तो इस बार क्या करने का इरादा है? रंगीला, सोच रहा हूँ इस बार उस पलंग में करंट छोड़ दूँ ताकि मेरी दिवाली शुभ हो जाए। नई नवेली पत्नी एक रात पति से बोली, चलो हम 2 से 3 हो जाते हैं। पति खुशी से झूमने लगा और बोला, हा हा हा, क्यों नहीं मेरी जान। पत्नी, चलो फिर, मुझे खुशी है कि तुम्हें इतना अच्छा लगा। कल सुबह मेरी माँ हमारे साथ रहने आ रही है। पत्नी, सुनिए जी, मुझे एक नई साड़ी खरीदनी है। पति, मगर तुम्हारी अलमारी तो साड़ियों से भरी पड़ी है। पत्नी, अरे वो साड़ियाँ तो सारे मोहल्ले की औरत देख चुकी। पति गुस्से में बोला, तो फिर साड़ी क्यों खरीदनी, मोहल्ला ही बदल लेते हैं। पति जैसे ही ऑफिस से घर आया, पत्नी ने पूछा, कैसे हो मेरी जान? पति तुरंत अपनी डायरी खोलकर देखने लगा। पत्नी, मेरी तरफ देखो ना जान, डायरी में क्या देख रहे हो? पति, देख रहा हूँ, जब पिछली बार जान बोला था तो कितना खर्च हुआ था। पति ने दरवाज़ा खोला तो सामने कोरियर वाला था। पति, क्या है इसमें? कोरियर वाला, सर आपके खाने की चीज़ हैं, मैडम ने मंगाया है। पति ने फटाफट बॉक्स खोला और फिर कोरियर वाले को जमकर धोया और बोला, अब यही कमी रह गई थी, तुम लोग बेलन की भी होम डिलीवरी करने लगे। एक क्लास में एक लड़की को सब भुआ भुआ कहते थे। एक दिन इसकी शिकायत उसने अपने टीचर से कर दी। टीचर ने सब लड़कों से पूछा, जो लड़के इसको भुआ कहते हैं वो सभी खड़े हो जाएं। एक लड़के को छोड़ के सभी खड़े हो गए। टीचर ने पूछा, क्या तुम इसको भुआ नहीं कहते हो? लड़का, सर मैं तो फूफा जी हूँ।
एक महिला एक सांड को हलवा पूड़ी खिला रही थी। वहाँ खड़े एक सज्जन को शक हुआ कि शायद यह महिला सांड को गाय समझ रही है। सज्जन व्यक्ति: बहन, यह सांड है, गाय नहीं, जो आप इसे हलवा पूड़ी खिला रही हो। और यह सांड रोज़ गांव के 3-4 लोगों को सींग मारकर हड्डियां तोड़ देता है। महिला: भाई साहब, मुझे पता है कि यह सांड है, पर आपको नहीं पता कि मेरे पति हड्डियों के डॉक्टर हैं और उनका हॉस्पिटल इसी सांड की वजह से ही चलता है।